एक हरे भरे जंगल में एक तोता और एक सफेद कबूतर पेड़ की टहनी पर साथ बैठे हैं। दोनों खुश और दोस्ती भरे भाव में हैं। अचानक जंगल में आग लग जाती है। चारों ओर धुआं और लपटें हैं। जानवर डर के मारे इधर उधर भाग रहे हैं। तोता अपनी चोंच में पानी लेकर उड़ता हुआ आ रहा है। उसके पंखों में तेजी है, आग बुझाने की कोशिश में। कबूतर जोर जोर से उड़कर हर जानवर को जगा रहा है। उसकी आंखों में चिंता है। जानवर ध्यान से उसकी बात सुन रहे हैं। तोता और कबूतर मिलकर जंगल के जानवरों को सुरक्षित स्थान की ओर ले जा रहे हैं। आग पीछे रह गई है और सब जानवर सुरक्षित हैं।